जैसा कि हम जानते हैं कि इस T20 वर्ल्ड कप की 4 सेमीफाइनल टीम मिल चुकी है, जिसमें 9 नवंबर पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के बीच पहला सेमीफाइनल खेला जाएगा। वहीं 10 नवंबर को इंडिया और इंग्लैंड के बीच दूसरा सेमीफाइनल खेला जाएगा। दोस्तों, अगर क्या होगा जब बारिश हो जाए और सेमीफाइनल मैच में एक भी बॉल ना फेंकी जाए, तो हमें आगे बात करें उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। दोस्तों, हम इस वर्ल्ड कप में देख चुके हैं कि बारिश के कारण कितने मैच रद्द हुए हैं। अगर ऐसे में बारिश हुई तो इंडिया और न्यूजीलैंड फाइनल पहुंच जाएगी। आईसीसी के नए नियम के तहत 10 ओवर का मैच होना जरूरी है, जो कि पहले 5 ओवर का हुआ करता था। ऐसे में अपने ग्रुप में टॉप करने वाली टीम फाइनल में पहुंच जाएगी, जो कि इंडिया और न्यूजीलैंड होगी। दोस्तों, कैसा लगा वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए।